Well, hello everyone and welcome to my channel, The Nation Needs You, all about SSB. So as I've already mentioned that there will be certain topics which will be in demand in 2020 for all the SSBs. So the another topic of that kind is Iran-America escalations. As you all know that Iran and America relations were in the global map and all over the news for various reasons. So in this slide, we will be discussing the possibilities, the history and what actually is the present picture between Iran and America. So let me start with the very first thing which I always prefer, which is the introduction. So everything started way back in 2002 when an Iranian opposition group revealed that Iran is developing nuclear facilities including a uranium enrichment plant. 2002 ki baat hai jab kuch groups ne ye reveal kiya ki Iran apne nuclear facilities ko expand kar raha hai jisme uranium enrichment plant bhi hai. Is baat ka oppose kiya US ne. US accused Iran of a secret nuclear weapons program which Iran denies. Iran bar bar mana karta raha ki aisa koi bhi program wo नहीं कर रहा. A decade of diplomatic activity and intermittent Iranian engagement with the UN's nuclear watchdog follows. और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अगर इस तरह के कोई allegations किसी भी देश पे लगते हैं तो वहां पे रोल आता है UN का. UN के जो watchdogs हैं, watchdog means that all those people and you can say committees which are formed in order to take look and control over the matter. They started taking look and checking what is actually going on in Iran, especially for the reference of the nuclear program. Then in 2015, after a flurry of diplomatic activity, Iran agrees a long-term deal on its nuclear program with a group of world powers known as the P5+1, the US, UK, France, China, Russia and Germany. Aur jaisa ki aap sabhi jante hain that if UN asks a nation to abide by the rules and principles of the UN, then the nation has to agree. And in 2015, there was an agreement that was signed between Iran and the six major nations who agreed to take a look into the nuclear deal of Iran. And thereafter, the next series of event happened. Then what happened in 2018 is that US President Donald Trump abandons the nuclear deal. Jo nuclear deal hui thi, usko Trump ne puri tarah se kharij kar diya before reinstating economic sanctions against Iran and threatening to do the same to countries and firms that continue buying its oil. As I've already mentioned in few of my previous presentation that Donald Trump has made very clear. उन्होंने बहुत ही सख्ती के साथ ये बात कही है कि वो ईरान को आइसोलेट करेंगे इकोनॉमिकली, ग्लोबली, जियोपॉलिटिकली और व्हाटएवर वे पॉसिबल. एंड इन 2018 ट्रंप इम्पोज्ड वेरी डिफिकल्ट ट्रेड बैरियर्स ऑन ईरान एंड ही आल्सो थ्रेटन्ड. उन्होंने इस बात की भी धमकी दी कि वो देश जो किसी भी तरीके का व्यापार करेंगे ईरान से उनको भी आइसोलेट करने की या उनके ऊपर भी ट्रेड बैरियर्स लगाने की बात की जाएगी. In May and June 2019, explosions hit six oil tankers in the Gulf of Oman and the US accuses Iran. Unfortunately, May or June 2019 की ये बात है जब six oil tankers Gulf of Oman में उनके ऊपर हमला किया गया और अमेरिका ने कहा कि इसमें ईरान का हाथ है. On 3rd January 2020, Iran's top military commander General Qasem Soleimani is killed by a US drone strike in Iraq. Iran vows severe revenge for his death and pulls back from the 2015 nuclear accord. जैसा कि आप सभी जानते हैं, जनरल कासिम सुलेमानी ये वो नाम है जिनकी हत्या के बाद अमेरिका और ईरान के बीच में जो संबंध हैं वो बहुत ज़्यादा बिगड़ गए और ईरान ने इस बात का प्लेज किया कि वो बदला लेगा और उसके बाद फिर उसने अमेरिका के जो ठिकाने हैं वहाँ पे हमला किया. अमेरिका ने उसका एनालिसिस किया और कहा कि उन्हें किसी भी तरह का ह्यूमन लॉस नहीं हुआ है, लेकिन फिर उसके बाद जो सैंक्शंस थे ईरान के ऊपर वो और भी ज़्यादा मजबूत कर दिए अमेरिका ने. As a matter of fact, there is powerful alliance of Saudi Arabia, Israel and the UAE because shared antipathy towards Iran and an embrace of the Trump administration. वहाँ के तीन बहुत बड़े देश सऊदी अरेबिया, इसराइल और UAE वो ट्रंप के साथ हैं. क्यों? क्योंकि उन तीनों का ही ईरान के अगेंस्ट मत है.
एज यू कैन सी एट द लास्ट दैट इट्स रिटन टाइम इज 40 to 50 seconds. इन सारे पॉइंट्स को बोलने के लिए आपको 40 से 50 seconds का टाइम लगेगा. प्रीवियस स्लाइड में भी 1 मिनट का टाइम लगेगा. हैंस यू हैव टू कंक्लूड द होल टॉपिक बाय प्रोवाइडिंग द इम्पैक्ट ऑफ दिस एस्केलेशन. अगर इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें देन एस्केलेशन ऑफ टेंशन बिटवीन द यूएस एंड ईरान विल इम्पैक्ट इंडियाज एक्सपोर्ट इम्पोर्ट्स टू ईरान. ईरान के ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शंस हैं और इंडिया का जो कच्चा तेल है वो ईरान से ही आता है. आर बायलेटरल टाइज विद यूएसए माइट ऑल्सो गेट इम्पैक्टेड. जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता रखा है यूएसए हर उस देश के ऊपर बहुत पैनी निगाह रख रहा है जो ईरान के साथ किसी भी तरीके की डील में इन्वॉल्व है. सो यूएसए और इंडिया के बीच के रिलेशन भी रडार में आ सकते हैं. और वर्ल्ड पे इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा. बायलेटरल टाइज अमंग मेनी नेशंस विल कम इनटू पिक्चर इंक्लूडिंग यूएसए ईरान एलाइज. जैसा कि आपको पता है ईरान का साथ देने वाले और यूएस का साथ देने वाले देशों के बीच जो रिलेशंस हैं वो इम्पैक्ट होंगे. ऑयल प्राइजेस जो होंगे वो बहुत तेजी से बढ़ेंगे और इस पूरी एक जो इंडस्ट्री है ऑयल की उसमें बहुत बड़ा इम्पैक्ट देखने मिलेगा क्योंकि ईरान एक ऐसा देश है जिसकी इकोनॉमी पूरी की पूरी ऑयल इंडस्ट्री पे बेस्ड है. और इन सारे जो मुद्दे हैं इनसे सबसे ज़्यादा कोई हिट होगा तो वो है मिड और स्मॉल ट्रेडर्स. ईरान क्योंकि जैसा आप जानते हैं कि इस हमारे आसपास में डिजिटल डेटा कितना ज़्यादा वल्नरेबल है तो ईरान ने ये भी धमकी दी है कि साइबर अटैक्स हो जाएंगे डिजिटल डेटा पे, जो बड़े बड़े फर्म्स हैं उनका डेटा रिस्क पे आ जाएगा. एंड द सैडेस्ट पॉइंट इज कि वो टेररिस्ट ग्रुप जो कि किसी एक देश का साथ देने के लिए आगे आएंगे वो इसके बदले में अपनी सुरक्षा मांगेंगे. जैसा कि आप देख सकते हैं टेररिज्म इन अनदर फॉर्म विल इवॉल्व. Militant groups may come forward to extend support, asking for safeguarding their territories in return. किसी भी मायने में युद्ध या वॉर का जो रिजल्ट होता है वो अच्छा नहीं होता. And I really pray that US and Iran will go for a negotiation and talks rather than going for a war. So what is the need of our? अब हमें क्या कर अब इन दोनों देशों को क्या करना चाहिए. De-escalation. दोनों देश जो है वो न्यूक्लियर पावर हैं तो de-escalation बहुत ज़रूरी है. वर्ल्ड के जो बड़े बड़े लीडर्स हैं यूएन है नाटो है ईयू है इन्हें आकर बातचीत का रास्ता अपनाना पड़ेगा. और ईरान को भी जो फॉरेन इंस्पेक्शन के लिए जो आना चाहते हैं विजिटर्स उनके लिए अपने दरवाजे खोलने पड़ेंगे. और सबको ये समझना होगा दैट पीस शुड बी द लैंग्वेज ऑफ ह्यूमैनिटी नॉट वायलेंस. सो आई होप दैट दीज पॉइंट्स विल हेल्प यू आउट इफ इन केस यू लैंड अप इनटू दिस टॉपिक. एंड विद मोर टॉपिक्स इन द सीरीज आई विल कम बैक टू यू. सो टिल देन टेक केयर एवरीवन एंड द नेशन नीड्स यू.